ओए सुन चिकने, जिस्म दर्द कर रहा है क्या रे? गरम दूध में काली मिर्च और मुझे मिला के पी, दर्द को गोल्डन छुट्टी दे दूंगा रे। खांसी ने परेशान कर रखा है क्या रे? मुझे शहद में मिला के चाट, गला सिल्क जैसा मुलायम, खांसी फुर हो जाएगी रे। चेहरा डल हो गया क्या चिकने? मुझे शहद के साथ लगा फिर तो पिंपल भागेंगे, चेहरा ऐसा चमकेगा कि लोग चश्मा पहन ले रे। चोट लगी है क्या रे? मुझे नारियल तेल में मिला के लगा, सूजन डाउन, जख्म हीला के। मैं हूँ बॉडी गार्ड रे।